ਕਰਟਿਓ ਮਰਦ ਗੰਮੜਾ ਵਰੀਆਮ ਕੇਲਾ ਵਾਹ ਵਾਹ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਆਪੇ ਗੁਰ ਚੇਲਾ ਬਾਣੀ ਗੁਰੂ ਗੁਰੂ ਹੈ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਸਾਰੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਕਹੈ ਸੇਵਕ ਜਨ ਮਾਨੈ ਪ੍ਰਤੱਖ ਗੁਰੂ ਨਿਸਤਾਰੇ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਪਤਿਤ ਪਾਵਨ ਭਗਤ ਵਛਲ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਸਾਜੀ ਨਿਵਾਜੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਅੱਜ ਸਰਬੱਤ ਸਿੱਖ ਸੰਗਤਾਂ ਦੇਸ਼ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧਰਮ ਦੇ ਵਾਲੀ ਚਿੱਟਿਆਂ ਬਾਜਾਂ ਵਾਲੇ ਕਲਗੀਧਰ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਮਹਾਰਾਜ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ ਦਿਹਾੜਾ ਮਨਾ ਰਹੀਆਂ ਹਨ। ਇਸੀ ਸੰਬੰਧ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸਿੰਘੂ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਜੋ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਗੁਰਪੁਰਬ ਮਨਾਏ, ਸ਼ਹੀਦੀ ਦਿਹਾੜੇ ਮਨਾਏ, ਜੋੜ ਮੇਲੇ ਮਨਾਏ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦਾ ਅਵਤਾਰ ਪੁਰਬ ਮਨਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿੱਥੇ ਮਹਾਨ ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਦੀ ਤਿਆਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਨਗਰ ਕੀਰਤਨ ਆਰੰਭਿਆ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਗੁਰਪੁਰਬ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਪਰੋਂ ਵੀ ਵੱਖ ਵੱਖ ਕੀਰਤਨੀ ਜਥੇ, ਢਾਡੀ ਜਥੇ, ਰਾਗੀ ਜਥੇ, ਕਵੀਸ਼ਰੀ ਜਥੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਆ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀਆਂ ਬਾਣੀਆਂ ਕਹਾਣੀਆਂ ਪੁੱਤ ਸਪੁੱਤ ਕਰੇਨ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ। ਆਓ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਫਤਿਹ ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਰਵਣ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਸਾਰਿਆਂ ਨੇ ਗੱਜ ਕੇ ਬੁਲਾਉਣੀ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਫਤਿਹ ਬਖਸ਼ੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਰੋਜ਼ ਫਤਿਹ ਜਾਬੀ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ, ਲੋਚਦੇ ਹਾਂ, ਸਮਝਦੇ ਹਾਂ, ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਫਤਿਹ ਵੱਲ ਧਿਆਨ ਵੀ ਦੇਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਗੁਰਸਿੱਖ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਵੇ, ਰਹਿਤਨਾਮਿਆਂ ਦੇ ਬਚਨ ਹਨ, ਹੁਕਮ ਹੈ, ਆਗੇ ਆਵਤ ਸਿੰਘ ਜੋ ਪਾਵੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਕੀ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਵੈ, ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਉਣੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦੀ, ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਦਾ ਸਿਮਰਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਸੁਚੇਤਤਾ ਵੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਅਰਦਾਸ ਵੀ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਫਤਿਹ ਬਖਸ਼ੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਭਾਈ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਵਿੱਚੋਂ ਆਪਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀਆਂ ਜਿਹੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਸਾਂਝੀਆਂ ਕਰਨੀਆਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਖ ਵੱਖ ਬੁਲਾਰੇ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ, ਰਾਗੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਚੰਡੀ ਦੀ ਵਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਅਤੇ ਹੋਰ ਦਸਮ ਦੀ ਬਾਣੀ ਵਿੱਚੋਂ ਬਹੁਤ ਸੁੰਦਰ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਪ੍ਰਮਾਣ ਦੇ ਕੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਕੀਰਤਨ ਨਾਲ ਜੋੜਿਆ। ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬੁਲਾਰਿਆਂ ਨੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਦੀ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਕੀਤੀ ਹੈ। ਧੰਨ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਦਸ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਨੇ ਬੜੇ ਹੀ ਸੁਚੱਜੇ ਢੰਗ ਦੇ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਆਪ ਰੱਬ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਸੁਚੱਜਦਾ ਕੋਈ ਸਿਖਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਸੀ। ਆਪ ਨਰਾਇਣ ਕਲਾ ਤਾਰ ਜਗਮੈ ਪਰਵਰਿਓ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਆਕਾਰ ਜੋਤ ਜਗ ਮੰਡਲ ਕਰਿਓ, ਜੋਤ ਰੂਪ ਹਰਿ ਆਪ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਾਇਓ, ਤਾਤੇ ਅੰਗਦ ਭਇਓ ਤਤ ਸਿਓ ਤਤ ਮਿਲਾਇਓ। ਦਸ ਗੁਰੂ ਰੱਬ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਸਮਝਾਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਉਹ ਤੇ ਜਗਤ ਨੂੰ ਸਮਝਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਆਏ ਸੀ। ਜੋ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਗੁਲਾਮੀ ਦਾ ਜੂਲਾ ਪਿਆ ਸੀ, ਕਿਤੇ ਵਰਨ ਵਰਨ ਦਾ ਜੂਲਾ, ਛੂਤ ਛਾਤ ਦਾ ਜੂਲਾ, ਗਰੀਬੀ ਮੀਰੀ ਦਾ ਜੂਲਾ, ਇਹ ਵੱਡੇ ਫਰਕ ਸਨ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਵੇਖਿਆ ਕਿ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵੱਡੇ ਫਰਕ ਨੇ, ਇਹ ਧਰਮ ਦੇ ਖੇਤਰ ਵਿੱਚ ਵੀ ਪ੍ਰਵੇਸ਼ ਕਰ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਇਹ ਔਰਤ ਹੈ, ਇਹ ਮਰਦ ਹੈ, ਇਹ ਗਰੀਬ ਹੈ, ਅਮੀਰ ਹੈ, ਸ਼ੂਦਰ ਹੈ, ਬ੍ਰਾਹਮਣ ਹੈ, ਇਹ ਫਰਕ ਕੱਢਣ ਵਾਸਤੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਧਿਕਾਰ ਦਿੱਤਾ ਜਿਹਦੇ ਉੱਪਰ ਪਾਬੰਦੀਆਂ ਸਨ।
कि कोई मनुख हर कोई मनुख परमात्मा का नाम नहीं जप सकता, इबादत नहीं कर सकता, बंदगी नहीं कर सकता। सतगुरु पातशाह जी ने यह बंधन तोड़े, ऐसी महान पवित्र बाणी रची, तुरकी बाणी संसार विच लिया के मनुखता दे भले वास्ते सतगुरु जी ने वड्डा परोपकार किया। तो सतगुरु ने उसी बाणी विच सानू उपदेश बख्शिया, कोई गावे को सुने हर नामा चित लाए, कहो कबीर संसा नहीं अंत परमगत पाए। बल्कि क्या कि ये कोई गाउण वाले शब्द नहीं, कवितावां नहीं, कवीशरी नहीं, ये तो ब्रह्म की बाणी है। जिहड़ा भी इस नूं गाएगा, जपेगा, सुनेगा, उहदा पार उतारा भी होगा, उहनूं लाभ होगा, उहदा समय व्यर्था नहीं सफला होगा। गावते उधरे सुनते उधरे बिनसे पाप कनेरे, महाराज दा हुक्म है। तो जिन्हें जिन्हें भी इस नाम नूं जपिया वाहिगुरु नाम नूं, महाराज कहते जिन जिन नाम ते आया तिन के काज सरे, उन्होंने लोक परलोक दे कार्ज भी सब सौरदे ने। इस वास्ते सतगुरु जी ने एक बंधान बनाया, सतगुरु जी ने एक सिखी लई कानून बनाया जिन्हों असी मर्यादा कहिंदे। सतगुरु ने रहमत की, कृपा की, पहला दसिया कि गुरसिख कौन है, नहीं किया कि कोई सोढ़ी कुल दे विचों होवे, कोई उच्ची कुल दे विचों होवे वह सिख होगा, नीवीं कुल का कोई सिख नहीं होएगा। सतगुरु ने जो परिभाषा दसी ना भी सिख कौन होगा, ये गल समझ वाली है। असी तो जो असी एक तो साडा जे पिता सिख है, असी उस सिख पिता के पुत्र हाँ, तो बाई बर्थ असी सिख हाँ, ये सिख हाँ पिता पुरखी, पर गुरसिख नहीं। किसी सिख के घरे पुत्र पै जा सिख जोड़ा ना वो सिख है, पर गुरसिख नहीं। गुरसिख कदों बनेगा, क्योंकि जिहड़े सिखां दे घरे पुत्र होए पैदा होए ते घोने मोहने भी होए फिरदे ने, बेअमृती भी तुरे फिरदे ने, बाणी तो बिना भी नतने तो सखने भी तुरे फिरदे ने। महाराज कहिंदे कौन ने फिर गुरु के सिख कौन ने? महाराज कहिंदे इस फर्क नूं समझो, गुर सतगुर का जो सिख खाए सो भलके उठ हर नाम त्यावा है। जिन्हें गुरु का सिख कहना है, पिता का पुत्र होना एक संसारक संबंध है, पर गुरु का पुत्र होना उहदे वास्ते ते महाराज ने बहुत वड्डा साडे ते एहसान किया, कुरबानियां कीतियां है, सानू बहुत वड्डी देन दित्ती महाराज ने, जिन्हां दा असीं अज अवतार पुर मना रहे हैं। सतगुरु जी ने अपने पुत्र वार के जिहड़े नितनेमी सूरबीर बहादुर योधे कहनी कथनी दे पूरे ते गुरु की दित्ती हुई रहत नूं त्यार बर त्यार होके सजे सजाए सांभण वाले वो पुत्र वार के सतगुरु जी ने कहा ये पुत्र मैं वार दिते ने। क्यों वारते? कहिंदे इन पुत्र न के सीस पर वार दिए सुत चार, इन्हां तो वारते कहिंदे मैं। कहिंदे क्यों वारते महाराज? कहिंदे चार मूए तो क्या पया, जीवित लाख हजार लखा ही जाते ने। यह है गुरु के सिख जिहड़े गुरु के पुत्र बने ने। अज सानू ये विचार चंगी तरह दृढ़ कर लेनी चाहिए मन दे विच भी, वह सिख कौन ने जिन्हां नूं कहा महाराज ने कि इन्हां पुत्रां तो मैं चार पुत्र वारे ने। वह है भाई रहतवान, त्यार बरत्यार, साबित सूरत, अमृतधारी, वह गुरु के सिख है जिन्हां तो ये वारे ने। ते महाराज ने हुक्म भी किया भाई हुण तुसीं इस सिखी नूं, धन गुरु नानक साहब की सिखी नूं, गुरु साहब की फिलोसफी नूं सांभ के रखना है। ते गुरु के सिखिया ने सांभिया भी, साध संग जी कि कोई चरखड़ी ते चढ़ गया, खोपरियां लथ गई, साडियां मावां बीबियां ने सवा सवा मन दे पीन पीसे, वह भी कदों जदों अपने ही पुत्रां दीआं बोटियां दे हार गलां विच पए सन, विरसा सांभिया सी। इस वास्ते सतगुरु ने यह बचन किया सी जो औरंगजेब नूं जफरनामा लिखिया ना, यह बचन किया सी कि मता ख्याल करी मैं इहदे गुरु दे चार पुत्र मार दिते ने, खालसा पंथ खत्म हो जूगा। महाराज कहिंदे होना नहीं,
हरे वीर कुंडलिया सप वर्गा मेरा खालसा जिदे विच अणख दी जहर अणख दी वो मेरा पुत्र सदा रहेगा दुनिया ते उस गुरु का आप गुरपुरब मना रहे हैं। सतसंग जी ये महाराज सच्चे पातशाह जी ने अपनी कलम नाल अपना वृतांत लिखिया भी असी संसार च क्यों आए किवें आए ते हजूर फरमाउंदे ने कि असी ते एक ऐसे रंग विच बैठे सा ये विद करत तपस्या भयो दुआ ते एक रूप हो गयो कहिंदे एहो जी तपस्या का आनंद माण रहे सी ते परमात्मा नाल एकमेक होए सी पर कहिंदे दूसरे पासे निरंकार आप रब ये संसार विच विचर के संगतां दी कल्याण कर रहा सी वो कौन सी धन गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह ते कलगीधर पातशाह जी आप लिखते ने तात मात मुर अलख अरादा बहुविद योग साधना साधा ये विद करत महाराज सच्चे पातशाह जी ने अगे लिखिया है कि तिन जो करी अलख की सेवा तिन ते भय प्रसन्न गुरदेवा कहिंदे जिहड़े मेरे माता पिता ने बीबीओ याद रखियो धन गुरु तेग बहादुर साहब के विआह नूं 26 साल हो गए 26 साल दोवें हथ जोड़ के साडे सत्कार योग जगत माता माता गुजर कौर जी धन गुरु तेग बहादुर साहब के महल गुरु साहब की सपत्नी दोवें हथ जोड़ के सतगुरु के चरणों में सुबह शाम हाजिर रही सेवा करती है कदे ये गिला शिकवा नहीं किया कि दीन दुनी दे मालक तुसी बहुत सारे लोगों को पुत्र बख्शे है मैनू भी कोई दे दो ये नहीं किया मन में दृढ़ भरोसा है कि जानी जान ने आपे जो इन्हों की मेहर होगी बख्श देंगे उन्हों की भगती विच भंगना ना पवे ते आप माता बेअंत सिमरन कर दी कलगीधर महाराज ने लिखे है ना कि योग साधना के द्वारा दसम द्वार विच स्वास चढ़ा के भी मेरी माता भगती करती रही पर प्रभु की भगती कहिंदे जो इस विधि के नाल मेरे माता पिता ने प्रभु की भगती की उस अकाल पुरख गुरदेव नूं आराध्या तिन जो करी लख की सेवा उस पार प्रभु की सेवा की ताते भय प्रसन्न गुरदेव कहिंदे इस करके प्रभु की प्रसन्नता होगी धन गुरु तेग बहादुर साहब मेरे पिता ते ते फिर की होया ते फिर महाराज सच्चे पातशाह जी आप लिखते ने तेन प्रभ आयस मुझे जब किया जो कहिंदी उस प्रभु अकाल पुरख ने जिहड़े जिहड़े प्रसन्न हो गए ना गुरु तेग बहादुर साहब ते जो उन्होंने मैनू आग्या दिती ये हुण बंगाल की बोली आ जिथे महाराज ने अवतार धारिया तब मैं जन्म कलू मैं लिया कहिंदे कहिंदे मैं कलयुग दे विच आ के अवतार धारिया ये गुरु साहब ने जो धन गुरु तेग बहादुर साहब ने तपस्या की ना हुणे भाई साहब सुना के गए पहला बीबी जी ने भी इतिहास सुनाया पोस उहदी सतमी नूं पटना साहब विखे सतगुरु जी का अवतार अज दे दिन अवतार होया शहर विच खुशियां मनाईयां गईयां परिवार विच खुशियां मनाईयां गईयां धन गुरु तेग बहादुर साहब जी आसाम गए ने तुसीं दुनियावी पक्ष वेखो गुरु का फर्क की आ अज दे विद्वान कहिंदे ने ना कि गुरु साहब परम मनुख ने वो नहीं भोलियो जे मनुखी जोड़ जुड़ता उन्हूं सियाने कह दिओ विद्वान कह दिओ बुद्धिजीवी कह दिओ प्राप उन्हां नूं परम कह दिओ महापरम कह दिओ ये उस्ता जी ये उसकी उस्तत नहीं ये इन भोल पुण दे विच निंदा कर रहे से नहीं गुरु ते आप रब है फर्क देखियो सतगुरु तेग बहादुर साहब जी आसाम गए हुए ने
गुरसिखा ने जाके मगर दसिया कि सतगुरु जी घर विच साहबजादे ने जन्म लिया। महाराज तो ठीक है भाई, परविश करो, रब नाल जुड़े रहो, पाओ भगती करो, नाम जपो, उस साहबजादे नूं भी वाहिगुरु का नाम सुनाओ। हुण 26 सालां विच आनंद कारज तो बाद घर विच पुत्तर होया वे ते मैनूं सारे काम छड के आ जांदा, मेरे घरे पुत्तर पैदा होया। नहीं, संगत का कारज नहीं छड्डिया। 2 साल दे हो गए गोबिंद राय दसम पातशाह जी, 2 साल की उम्र हो गई तां गुरु साहब आए सी। सारे कारज जो अपना प्रचार विहीर रखिया सी ना, उस प्रोग्राम नूं छड्डिया नहीं विच। ते फिर जदों जिहड़ा गुरद्वारा गुरु का बाग है पटना साहब विच, जदों उत्थे आके उतारा कीता ना, कलगीधर पातशाह जी मामा जी माता गुजरी कौर जी दे भरा मामा कृपाल चंद इतिहास विच लिखिया, उहदे समेत फिर बहुत सारिया संगतां बालक रूप विच गुरु गोबिंद सिंह महाराज नूं बाग विच लै गए। उत्थे महाराज दे दर्शन करवाए। पटना साहब दीयां बड़ियां साखियां ने, बड़ा इतिहास है जिथे गुरु साहब सच्चे पातशाह जी ने आने वाले समय दीयां बहुत सारिया घटनावां दी वनगी दे दित्ती सी। कदे बीबियां दे गलेले मार के घड़े तोड़ देने, ते जे शिकायत आई माता जी ने गागरा लैती, गुरु साहब ने गलेलियां दी थां ते तीर कमान लै ले, तीर दे नाल इक गागर बिन दित्ते। ते फिर बीबियां ने अलांबा दित्ता, माता जी तुसीं ते साडे ते बड़ा परउपकार कीता, गागरां लैतियां चांदी दियां, पर तुहाडे सपुत्तर ने तां गागर भी बिन दित्ती। कहिंदे अज मैं समझावां, तुसीं भी आयो। छावां पईआं बीबियां आईआं बालक उमर विच, महाराज नूं सद्दिया, कहिंदे पुत्तर तूं आ बीबी दी गागर तोड़ दित्ती, इहदा पाणी डुल गया ते थोड़ा ही पाणी बचिया, कहिंदे विखाओ कित्थे बचिया। जदों दिखाया उहदे विच सप्प मरिया होया सी। कहिंदे मैं ते सप्प मारिया वी सारा पाणी इह जिहड़ा है इह जहरीला हो गया, परिवार सारा पीएगा ते नुकसान हो जाएगा। माता जी मैनू खिमा कर दिओ, मैं तो बीबियां दे जल मैं क्यों तोड़ूंगा, मैं नहीं गागरां तोड़ियां, मैं तो सप मारिया। भाव जानी जान गुरु छोटी उम्र तो ही, जन्म तो ही आप वो जोत है, परमात्मक जोत। साध संग जी जदों इस विथिया सुनी सब हैरान रह गए, ते अज तो बाद कोई शिकायत नहीं करनी गुरु साहब। बड़े इतिहासक स्थान ने जिथे एक एक इतिहास सानू मोह माया दे जाल विचों कढ़दा है। सतगुरु साहब नू चंगे कीमती कंगन पहनाए गए ते महाराज जी गंगा ते गए, वगा के कंगन गंगा विच सुट दिता, लभदे रहे ना लभिया। जदों माता जी नूं पता लगा, मामा कृपाल चंद नूं पता लगा, कहिंदे चलो पुछ लैने कित्थे जे सुट्टिया है, ते उत्थे जिहड़े खोजे हुंदे आ पाणी वाले टुब्बियां मार के चीज़ां लभ लैंदे ने, उहनां तों लभा लांगे। ते पुछदे ने तूं दस्सेगा कित्थे सुट्टिया कंगण, हाँ कहिंदे चलो मैं दस दिंदा कित्थे सुट्टिया। गए नाल खुशी दे नाल भी दस देणगे उत्थों लभ लवांगे, ते दूसरे हथ विच भी कंगन लाया सोने का, वगा के मारिया कहिंदे आ इत्थे सिटिया सी मैं। जदों घर आके पुछिया भी तू दूसरा कंगन भी सुट दिता, ते मुस्कुराए। फिर गुरु साहब धन गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह जी ने इहदे जवाब दिते भी साध संगत ये मोह माया दे जाल विचों कढेगा कंगन ही नहीं, ये तो हीरियां वर्गे कंगन वारेगा। वो साहबजादियां वल इशारा सी,
साध संगत पटना साहब दियां बड़ियां ऐसियां घटनावां ने, मैं समय दे मुताबक अगे चलां। सतगुरु पातशाह जी ने सानू किहड़े किहड़े साडे ते परोपकार कीते ये तो कोई नहीं दस सकता, गिने ही नहीं जा सकते, उहदे परोपकार नहीं गिण सकते असीं। पर सानू जिहड़ी जिलन विचों कढ़िया ना महाराज ने, उहनूं याद ते कर सकदे आ। धन गुरु तेग बहादुर साहब की उम्र हले 9 साल की सी जो आनंदपुर साहब की पुरी च आए। कश्मीर के ब्राह्मणा ने फरियाद की धन गुरु तेग बहादुर के चरणों में, महाराज साडा धर्म बचाओ, इतिहास तुसीं जानदे हो। सतगुरु जी ने कहा कि तुहाडे धर्म की ताम नहीं बची रह सकती है जे कोई महापवित्र खून तुहाडे लई शहादत देवे। उदों भी 9 साल की उम्र में ही कह दिता सी, पिता जी तुहाडे तो पवित्र आत्मा कौन हो सकता है, कृपा करो तुसीं इन्हां दा धर्म बचाओ। तो धन गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह जी ने धर्म हेत साका जिन की आसीस दिया पर सिर न दिया, तिलक जंजू राखा प्रभ ताका कीनू बड़ो कलू मैं साका। इस दिल्ली की दहलीज ते आके महाराज ने चांदनी चौंक विखे अपना शीश दे के हिंदू धर्म बचाया सी। जिहड़ियां दिल्लियां दी दिल्लीजां ते तुसीं बैठे हो ना, ये बची तां सी महाराज ने कृपा कीती सी। साध संगत इस तों बाद जदों भाई जैता अंग्रेटे गुरु के बेटे बहुत आफतां मुसीबतां विच दी, धन गुरु तेग बहादुर साहब जी दा शीश लै के आनंदपुर साहब पहुँचे, सारी वार्ता पुछी, दस्या कि महाराज जुल्म तो डर गए गुरु घर के प्यारे बहुत सारे, पर इहदे बावजूद धन गुरु तेग बहादुर साहब सच्चे पातशाह जी का संस्कार किया। लखी शाह वणजारे ने पर हालात बड़े भयानक बने हुए ने, ते महाराज सच्चे पातशाह जी ने अपने हत्थां विच शीश लिया गुरु तेग बहादुर पिता गुरु दा, ते नाल बचन कहे वीर असी कहदे भाई जैतिया तू फिक्र ना कर, एहो जिहा पंथ साजांगे जिहड़ा मर्दां बहादुरां दी कौम दी अगवाई करूगा, लखां दे विच खड़ा होया वी मेरा खालसा पछाणिया जाओ, एहो जिहा मैं पंथ पैदा कर देंगा। नहीं किया कि मैं हले छोटी उम्र है मेरी, मैं यतीम हो गया, मेरा की बनेगा। नहीं कहते नहीं, ये अकाल पुरख का भाणा, उन्होंने एक धर्म बचाने की खातर अपना शीस वारिया। सतगुरु जी ने अपने हथीं पिता गुरु के शीस का संस्कार किया, तो फौज नाल नाल सतगुरु पातशाह जी तैयारियां आरंभ दित्तियां। तो फिर चढ़ती जवानी में महाराज सच्चे पातशाह जी ने जदों तक बहुत फौजा भी तैयार कर लईयां, 33 साल की उम्र जो भर जवानी होंदी है, महाराज सच्चे पातशाह जी ने खालसा पंथ साजिया। सतगुरु ने वह भी इस ढंग दे नाल महाराज ने साजिया कि एक बहुत वड्डा इकट्ठ सद्या 1999 की विसाखी नूं, वाहिगुरू 1699 की विसाखी नूं 1666 दे विच महाराज सच्चे पातशाह जी का अवतार होया। 33 सालों की उम्र में महाराज ने 1666-99 में बहुत वड्डा कट सद्या, ते कहा गया कि कोई खास पैगाम देना है, सुनेहा देना है, सिख कौम नूं एक नवा रस्ता दिखाउणा है। बड़े उत्साह दे नाल भारत भर विचों दूरों दूरों गुरकियां सिख संगतां आईयां, भरे पंडाल विच सतगुरु पातशाह जी ने तैयार बिर तैयार हो के संगतां दे सन्मुख किया, गुरु के खालसा जी धन गुरु नानक साहब की सिक्खी विचों मैनू एक सिर चाहिए सिर। हुण सिख ते जाणदे सन भी साडा गुरु ड्रामेबाज तां नहीं हैगा, इहने तां जो किया करना है, जे सिर मंगिया ते सिर लएगा। ते फिर भाई दया राम ने कहा महाराज कृपा करो मेरा सिर हाजिर है। फिर भाई धर्मचंद ने इस तरह सतगुरु पातशाह जी नूं 5 सिर
अर्पण होए सतगुरु ने पंजे शेर वड्डे धड़ नालों अलग किते फिर उन्होंने सुरजीत किया अमृत तैयार किया ये बड़े वड्डे अर्थ ने साढ़े भुलर लोग बड़िया कहानियां बनाते हैं मनुख न मनुखत तक रखते हैं साड़ी जिथों तक सोच है उतों तक ही जावे ना तो महाराज ने पहले ही लिख दिता गुर कहे साकार कमावो गुर की करनी काहे धावो गुरु की कमाई तक चले जावे नहीं जा सकते इस करके कहानियां बनाते ने भी सिर नहीं वड्डे सी बकरे वढ़ दिते सी बड़ा कुछ लिखते ने पर सच्चाई तो सच्चाई है ना असल में केवल सिर ही नहीं वड्डे सी महाराज ने सारा कोड़ ही वढ़ता सी भी आ कोई महरा है आ छिंबा है आ नाई है वो तो वढ़ता सी महाराज ने वो नहीं रहन दिता सी ते फिर बनाया कि जदों पंजे तैयार बर तैयार करके महाराज ने कहा कौन है सिंह तो उही सी महाराज कहिंदे मेरा खालसा है ते किहड़ा खालसा है किने तैयार किया इहनू खालसा कित्थों आ गया महाराज कहिंदे खालसा अकाल पुरख की फौज प्रगटियो खालसा परमात्मा की मौज कहिंदे परमात्मा दी रजा नाल परमात्मा दे हुक्म नाल ये खालसा प्रगट होया ते परमात्मा दी फौज है ये रब दी फौज है किसी राजे दी फौज नहीं किसी दे अधीन नहीं ये ते सुतंत्र फौज है जुल्म किसी ते भी होवे ये फौज मूहरे खड़ी होंदी है अज भी देख लो हिंदुस्तान नहीं केवल दुनिया भर में कित भी कोई आफत आ जाए अकाल पुरख की फौज मूहरे खड़ी होंगी है ठीक है वो जत्थे बन गए कोई खालसा एड बन गया कोई होर बन गया कई तरह के जत्थे बन गए वो फौज दे पर फौज मूहरे खड़ी होंगी है सतसंग जी ऐसी फौज तैयार की फिर जुल्म के विरुद्ध 14 लड़ाइया लड़िया महाराज ने जुल्म के विरुद्ध जिहड़ियां लड़ाइयां जितियां उत्थों एक इंच भी जमीन ते कब्जा नहीं किया किसी राजे नूं राज चों कढ़िया नहीं सिर्फ जिहड़े जुल्म करदे करदे चढ़ाई करके आए सी ना उन्हां दा खात्मा किया महाराज ने ते फिर सतगुरु पातशाह जी ने यह सारे कार्ज पूरे करके ना सानूं युद्ध की नीति भी सिखाई युद्ध के तजर्बे भी सिखाए युद्ध के पैंतड़े भी दसे युद्ध का त्याग भी दसिया युद्ध का धर्म भी दसिया महाराज ने भी युद्ध का भी कोई धर्म हुंदा है युद्ध लड़न वाले का भी कोई धर्म हुंदा है एक तो धर्म है ना असीं सिख धर्म है साडा युद्ध का वखरा धर्म है भी बीबी ते वार नहीं करना बीबी की इज्जत नहीं लुटनी गरीब ते वार नहीं करना आप तो कमजोर ते नहीं करना सुते ते नहीं करना ये युद्ध के धर्म भी सिखाए सानू महाराज ने मजलूम ते बिल्कुल ही वार नहीं करना मजलूम किसी भी जात का आ जाए किसी कौम का किसी देश का आ जाए वो ते वार नहीं करना मैनू एक गल याद आ गई डॉक्टर सुब्रमण्यम स्वामी संत बाबा जरनैल सिंह जी खालसा कोल अमृतसर साहब गए जो तो धर्म युद्ध मोर्चा चलता सी असी भी कोल बैठे सी ते इत्थे दा ही एक बड़ा तेज तराज पत्रकार उन्हें अपने ढंग दे नाल कहा भी मैं अज संत बाबा जरनैल सिंह खालसा नूं अपने शब्दी जाल विच फसावांगा ते कल नूं मोटियां सुरखियां लाऊंगा उन्हें पुछिया कि संत जी तुसी दसो जे पाकिस्तान हिंदुस्तान ते हमला कर देवे तुसी किहदी मदद करोगे ते बड़ा सुचेत होके लिखण वास्ते बैठ गया संत ने फिर पुछिया भाई तू सानू कातों पुछदा मेरी मदद ना की होगा कहिंदे नहीं जी तुसी जरूर दसो महापुरखां दे भाई जे तां मजलूम होया भारत ते जरवाना जुल्म करन वास्ते पाकिस्तान चढ़िया ते मैं हिंदुस्तान की मदद करांगा ते जे मजलूम होया पाकिस्तान हिंदुस्तान जुल्म करन वास्ते चढ़िया ते मैं पाकिस्तान की मदद करूँ असी ते मजलूम की मदद करनी आ जो ये वचन कहे सारे हैरान हो गए तो डॉक्टर सुब्रमण्यम पुछते हैं संत कि ये भी वकील है कहते तुसी वकील है पढ़े लिखे हैं एडवोकेट हैं मैं कोई गलत तो नहीं किया उन्हें हाथ जोड़े कहते जी मैं यदा की जवाब दे सकता
गल तुहाडी ठीक है। कहिंदे देखो जदों जुल्म करदा सी औरंगजेब तां असीं हिंदू धर्म की राखी वास्ते सिर वारे ने, जदों जुल्म करदा सी मुसलमान मुसलमान ते असीं बहादुर शाह की मदद की, दारा शिकोह की की, असी तो मजलूम नूं बांह फड़न वाले आ, मजलूम की जालम का टाकरा करन वास्ते फौज साजी है, ते साध संगत ये जुल्म करन वालियां नूं दा राह रोकण वास्ते सतगुरु जी ने जिहड़ा बचन कहा सी, मैं हूँ परम पुरख को दासा देखने आयो जगत तमाशा, वो जगत तमाशा दिखाया फिर सानू जुल्म दा राह रोकण वास्ते, जुल्म नाल टक्कर लैण वास्ते सतगुरु पातशाह जी ने बगानियां दे पुत्तरां दे उपर खेल नहीं खेडी, जिहड़ी खेल गुरु नानक साहब ने कहा सी ना भी इह खेल खेलणी आ, तुहाडे अंदर प्रेम है धर्म दे राह ते चलना, जो तो प्रेम खेलन का चाओ सिर धर तली गली मेरी आओ, इत मार्ग पैर तरीजै सिर दीजै कान ना कीजै, उस राह ते चलदियां सतगुरु पातशाह जी ने अपने फरियंद पुत्र साहबजादे शहीद कराए, मामे दे पुत्र शहीद करवाए, भूआ दे पुत्र शहीद करवाए, जान तो प्यारे अपने सिख पुत्र शहीद करवाए, ते फिर युद्ध जिते सी, फिर नाल लिख दिता जुत युद्ध जिते इन्हीं ही कृपा से, कहिंदे इन्हां दी कृपा नाल ही मैं युद्ध जिते है, नहीं मोह से गरीब करोर परे, कहिंदे नहीं मेरे वर्गे गरीब नूं कौन पुछदा सी, धन कलगी धर पातशाह करन कारण समर्थ, पर अपने सिखां नूं किड्डी वड्डी वडियाई बख्शदे ने कि इन्हां दी खातर इन्हां दी बदौलत मेरे घर धाम भरे हुए ने, मेरे को किसी चीज़ की कमी नहीं, मेरे को फौजा ने, इन्हां दे सिर ते मेरा राज साज है, इहो जी फौज जिहदे कोल होवे रब की फौज अकाल पुरख की फौज, उन्हूं फिर किहदा डर है भाई। तो फिर सतगुरु सच्चे पातशाह जी ने जिहड़ा सिखां दे नाल वचन किया सी ना कि तुहानूं बाणी भी सिखावांगे, बाणी दी अर्थ पढ़ावांगे, साध संगत जी फिर दमदमा साहब जदों खतराणे दी ढाब दा युद्ध जित के, जिहड़ी मैं पिछले समय इत्थे वचन किए सन आप नाल सांझे माघी दे दिहाड़े ते, उह युद्ध जित के महाराज सच्चे पातशाह जी गुरु की काशी तलवंडी साबो जिथे अज तख्त दमदमा साहब है महाराज उत्थे पहुंचे सन, उत्थे नौ महीने नौ दिन रह के सतगुरु पातशाह जी ने धन गुरु ग्रंथ साहब जी सारा स्वरूप आप लिखवाया, शहीद भाई मणि सिंह, शहीद बाबा दीप सिंह जी, इन्हां नूं सेवा चलाया, भाई तू शाही तैयार करनी, कलमा तैयार करनी है, बाबा मणि सिंह जी नूं कहा तुसीं लिखना स्वरूप ते असीं लिखावांगे, सवेर दे पैर लिख दे, शाम नूं महाराज उस दी कथा कर दे, किहो जिहा नज़ारा होवे जी दी कथा धन गुरु कलगीधर महाराज आप करदे होणगे, तो फिर सारा स्वरूप लिखाया, फिर उतों ही दमदमी टकसाल महाराज ने तोरी कि अर्थ पढ़ाने भाई बाणी सिखानी आ, जिथे भी जाओ जिथे भी रहो दुख होवे सुख होवे बाणी का पल्ला नहीं छड़ना, ये सतगुरु ने हुक्म किया। मैं याद आ गई गल अज साध संगत करना तो पहला सी स्टेज के समय के हिसाब न थोड़ा जा लेट हो गए, साढ़े चार बजे जिहड़ा के एफ सी का सेंटर है ना थोड़ा इतों दो किलोमीटर पिछे है पंजाब वाले पासे, उत्थे असी कैंप लाया मेडिकल कैंप लंगर का कैंप, उत्थे अज तो संथिया शुरू होनी है गुरबाणी की संथिया, जिथों तक भी मेरी आवाज जाती है जां वट्सएप ते पा दांगे, जिन्हें संथिया करनी होवे सवेरे 11 तो लैके 12:30 बजे तक डेढ़ घंटे की क्लास होगी, शाम को 3 तो लैके 4:30 बजे तक डेढ़ घंटे की क्लास होगी, जिन्होंने पंज बाणिया की संथ्या लैनी है सुखमनी साहब की संथ्या लैनी है, जां जिस भी बाणी की संथ्या लैन वास्ते किसी का मन करे, असी दमदमी टकसाल तो विद्वान सदे ने सारा प्रबंध किया, तैयारी हो गई है, जेडे कैंप में आप संथ्या पढ़नी है उसकी तैयारी कर ली गई है, अज तो ही यह संथ्या शुरू होनी है, क्योंकि गुरु साहब का हुक्म है कि बाणी शुद्ध पढ़नी है, शुद्ध बाणी आप रोज नितनेम करना वह तो जरूर सीख लीए ना भाई, ये ना कहो कि ग्रंथी सिंह का काम है, ये सारे गुरसिख माई भाई का यह फर्ज है कि असी शुद्ध बाणी जपजी साहब जाप साहब
सवैये चौपी साहब आनंद साहब जिन्हां सानू महाराज ने जिहड़ी अमृत छकाउण वेले दी बाणी है ना अमृत छकाउण दी जो अपन छकाउंदे अमृत पंज प्यारे उही बाणी अमृत वेले दी आ ये बाणी आपां नूं जरूर शुद्ध आउणी चाहीदी आ इस वास्ते इत्थे अपने कोल समां वी हैगा है ते प्रबंध भी कर लिया गया है ते वध तों वध संगतां दा लाभ उठाओ समय सिर आके गुरबाणी की संथ्या करो रो विचारे तो विच मैनूं याद आ गई गल साध संगत जी कलगी धर महाराज सच्चे पातशाह जी ने शहीद बाबा मणि सिंह जी बाबा दीप सिंह जी ने यह सेवा सौंपी पर दोनों ने कहा कि सतगुरु जी आप जी तो ऐसी अकाल पुरख तुरकी बाणी की कथा सुन के साडा मन हुण होर कोई कार्य करन वास्ते नहीं करता जिन्हों विदेह मुक्त कह देंगे ना वो मुक्ति सानू प्राप्त हो गई है इस करके कृपा करो हुण ये सेवा किसी की होर लाओ नहीं तो साड़ी इस भगती की शक्ति विच इस रंग विच इस लय विच जो परमात्मा नाल जुड़ी हुई है उहदे विच फर्क ना पै जाए तो सतगुरु पातशाह जी ने बड़ी खुशी दे नाल वचन किया सी भाई दीप सिंह जिहड़ी तू कथा की सेवा नाल कीती है ना कलमा घड़ियां कागज़ का प्रबंध किया स्याही बनाई तो नाल नाल कथा सुनी जिहड़ा ये तैनूं आनंद आ गया ना हुण ते तेरा भावे शरीर भी नालों शीस कटिया जाए तेरे आनंद विच फर्क नहीं पाएगा आनंद उस तरह रहेगा होर एवें नहीं बाबा दीप सिंह जी कोहा तक शीस तली ते रख के युद्ध लड़ते जाते ने कलगीधर पातशाह की शक्ति है मगर भाई युद्ध लड़िया गया पर उस आनंद विच फर्क नहीं पिया शहीद बाबा मणि सिंह नूं कहा भाई मणि सिंह फिक्र ना कर तेरे आनंद विच फर्क नहीं पाएगा पुरजा पुरजा शरीर का कट्टिया जाए बंद बंद कट्टिया जाए तेरे आनंद विच फर्क नहीं पाएगा जालम हुकूमत ने भाई साहब का बंद बंद कट्टिया पर महाराज सच्चे पातशाह की तुरकी बाणी पढ़दिया सुखनी साहब जी के पाठ किए जिहड़ी बंद बंद विचों ही आवाजा आईया पर उस आनंद विच फर्क नहीं पिया ये सतगुरु पातशाह जी ने कृपा की जिहड़ियां दोवें टकसालां बाणी पढ़ाउण दे अर्थ सिखाउण दा जिन्हां नूं जुम्मा सौंपिया गया साध संगत जी वह निरंतर चल रही ने सो इस वास्ते असी कलगीधर पातशाही का गुरपुरब मना रहे हैं तो गुरपुरब मनाउण वास्ते जरूरी है जिहड़े बचन महाराज ने कहे ना पहलां तां साबित सूरत होई है महाराज ने सारा कुछ वारिया आनंदपुर के किले छड़ दिते अपने साहबजादे शहीद करवा लए जदों सतगुरु नूं पुछिया महाराज सारे युद्ध विचों तुहानूं कोई चीज प्यारी नहीं लगी किस चीज़ नाल तुहाडा मोह नहीं जागिया महाराज कहिंदे क्यों नहीं भाई असीं कितें निर्मोह आ सानूं कितें प्रेम जागिया ही नहीं फिर की है महाराज किहड़ी वस्तु आ महाराज कहिंदे बड़ी तत् वस्तु असीं कढ़ी है की कहिंदे महाराज कहिंदे मैनूं प्यार उस सिख नाल है जिहड़ा रहत रखूगा रहत प्यारी मुझको सिख प्यारा नाहे रहत प्यारी आहे मम सिख प्यारा नाहे रहनी रहे सोई सिख मेरा ओ साहब मैं उसका चेहरा कहिंदे मैनू ओ मेरा मालक वर्गा सिख होगा जिहड़ा रहत रखूगा पंजां पकारां दी रहत रखू खंडे दा अमृत छको ते फिर भाई अपने अंदर झाती मार के वेख लईए लाभ ही लाभ है ना कोई नुकसान तो नहीं सब तो पहला सानू शरीरक लाभ है फिजिकली लाभ अपने आप नू लाभ है बीमारियों तो बचांगे नशियां तो बचांगे लड़ाई झगड़ियां तो बचांगे घर का कलेस मुकूगा अमृत छकन दे नाल फिर की होएगा साड़ी आर्थिकता तकड़ी होएगी जिहड़ा नशियां ते शराबां ते पैसा लाउणे उह बचूगा लड़ाई झगड़ियां तो जिहड़ा कोर्टां कचहरियां जाके पैसा लाउणे उह भी बचूगा आर्थिकता भी तकड़ी हो शरीर तंदुरुस्त रहूगा दसां नौं दी किरत तकड़े होके करांगे ते फिर साडा भाईचारा तकड़ा हो भाईचारे च भी शोभा होगी भी यह गुरमुख बड़ा चंगा भाई अमृत वेले उठता है बाणी पढ़ता किसी की निंदा नहीं करता झूठ नहीं बोलता बाणी पढ़ता रब का नाम लैंदा भाईचारे दे विच भी साडी शोभा वडियाई होवेगी समाजिक तौर पर असी जुड़ांगे तकड़े होवांगे इस वास्ते फायदे ही फायदे ने लाभ नुकसान तो कोई नहीं इस वास्ते भाई जिन्होंने हले तक अमृत नहीं छकिया वो अमृत छको महाराज सच्चे पातशाह के पुत्र ते पुत्रियां बनो
महाराज ने किन्ने फखर दे नाल किया है कि इन पुत्रन के शीश पर वार दिए सुत चार ते कोन्या मोन्या लई किया है। उन्हां दी खातर साहिबजादा अजीत सिंह जिहड़ा त्यार बरत्यार एन सजे दमाले वो पुत्र वारते नहीं भाई, ये तो उन्हां पुत्रां तो वारे ने जिहड़े अमृत वेले उठते ने त्यार बरत्यार होके पढ़ते ने नमस्तवंग अकाले नमस्तवंग कृपाले, उन्हां तो वारे ने पुत्र, उन्हां नूं शक्ति भी दित्ती महाराज ने। इस वास्ते आपां त्यार बरत्यार होइए खंडे बाटे दा अमृत छकीए ते फिर देखियो ऐसी महाराज ने कला वरतौनी है सानू आ मोर्चे लाउण दी लोड़ ही नहीं पैणी, हर जित तुहाडे कदमां च होएगी। ये जुल्म कदों हुंदा है जदों असीं रलगड हो जांदे, रलगड जे हो जांदे ना, महाराज कहिंदे शेरां दे पुत्तर बनाया तां ही सिंह रखिआ ना आपणा, जदों रलबा मिलबा जां कम हो जांदा ना ते फिर जुल्मी सरकारां दी हिम्मत पै जांदी है जुल्म करन दी। त्यार बरत्यार रहो महाराज ने कृपा करनी है। सो भाई हुण वी इत्थे वी फतेह तुहानूं मिलनी आ, पर फतेह मिलनी किवें आ, शक्ति कित्थों आएगी? तुहाडे कोल शक्ति हैगी गौरमेंट नाल लड़न नाल? अपने कोल नहीं शक्ति हैगी, शक्ति कित्थों आएगी? ते महाराज सच्चे पातशाह जी ने तरीका दस्सिया भी शक्ति बहुत आ तुहाडे कोल, तुहानूं लैणी आउंदी कि नहीं शक्ति, ओ वरतनी आउंदी कि नहीं? ते महाराज सच्चे पातशाह जी कहिंदे जिस नाल जोर ना चले खले की चै अरदास, नानक जोर गोबिंद का, जोर कीदा शक्ति कीदी है अकाल पुरख वाहिगुरु दी। इस वास्ते शक्ति आपां उहदी वरतनी है, पर वरतन दे मालक बनो, खजाने दे भाईवाल बनो। जिहड़ा पुत्र पिता दी आखे ना लगदा होवे, पिता उहनूं घर दी चाबी नहीं दिंदा, टिकां संदूक दी गल्ले दी बैंक दी तां की देणी आ? ते महाराज ने सानू चाबी दित्ती होई आ भी तुसीं वरत लिओ जिन्नी मर्जी, प्यो दादे का खोल डिठा खजाना ता मेरे मन भया नदाना, रतन लाल दा का कछु ना मोल भरे भंडार खूट अतोल, खावो खर्चो रल मिल भाई तोट ना आवै वधो जाई, कहो नानक जिन मस्तक लेख लखाए सो एत खजाने लै रलाए। मस्तक लेख लिखाओ पहला, ये नहीं कि जो करमा च उदो उमर छकांगे, नहीं भाई करमा च सी मनुखा देह मिली, गुरसिखां दे घर दा जन्म मिलिया, नौ नरेड़ी महाराज सच्चे पातशाह ने शरीर बख्शिया ते नाल कह दिता भई प्राप्त मानुख देहरिया, गोबिंद की मिलन की है तेरी बरिया, होर कर्म कदों आने भाई? कर्म हैगे ने, इन्हां नूं तकड़े करिए गुरु नाल जोड़िए। जदों गुरु नाल जोड़ दिता सी अपना आप गुरु दे समर्पित कर दिता ते फिर शक्ति ते महाराज की वरतनी, सानू की बिकरा भाई, पुत्र तां बणीए उहदे, तां अपना मनाया होया जिहड़ा गुरपुरब है ना प्रकाश पुरब महाराज दसम पातशाह जी दा, तां पूरा सफला होगा। जिन्हां ने जपजी साहब जी दे पाठ किए गुरपुरब नूं मुख रखिया, सहज पाठ किए, बाणी पढ़ी, नितनेम किए, वाहिगुरु का सिमरन किया, सेवा की, महाराज सफली वह भी करनी आ। पर पूरी सफलता तां मिलेगी जदों असीं गुरु के पुत्र बन के कलगीधर पातशाह दे इस अवतार पुरब ते परण कर लवेंगे कि महाराज अज तो बाद केस नहीं कटांगे, अज तो बाद बेगुरे नहीं रवांगे, निगुरे नहीं रवांगे, गुरु वाले बन के खंडे बाटे का अमृत छकांगे, ते फिर गुरु दीयां खुशियां प्राप्त होणगीआं। अखीर विच सारियां संगतां दा धनवाद, प्रबंधकां दा धनवाद, एकता विच बरकत हुंदी आ। जो 31-32 जथेबंदियां साध संग जी सेवा निभा रहीआं, आपां एक मुख मुठ हो के डिसिपलिन दे विच रह के, मर्यादा च रह के, इतफाक विच रह के, एके विच रह के चलदे रहांगे, सदा ही फतेह होवेगी। सरकार ने वक्रे वक्रे ढंग तरीके अपनाउणे आ, कदे तुहानूं अतवादी कहा, कदे कुछ कह दिता। आ पिछले दिनी पिछले हफ्ते दे विच बड़े डराउणे जे केस पाते मेरे ते भी पाया, NIA एक एजेंसी है इन्हां दी जिहड़ी तफतीश करदी है भी आ लोग देश नूं तोड़न वाले आ, उन्हां दी तफतीश करदी भी इन्हां नूं देश तों खतरा है, साढ़े तों केस पाए, होर भी कईआं ते पाए ने, कर लो तफतीश भाई। जे तां लंगर लाउणा सी लंगर लाया होया, दवाइयां दा भी लंगर लाया, रहण दा भी लाया, दस्तारां दा लाया होया,
ਵੀ ਸਿੰਘਾਂ ਨੂੰ ਦਸਤਾਰਾਂ ਦੇਈਏ। ਬਹੁਤ ਚਿਰ ਮਹੀਨਾ ਡੇਢ ਮਹੀਨਾ ਹੋ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ, ਕਈਆਂ ਦੀਆਂ ਦਸਤਾਰਾਂ ਮੈਲੀਆਂ ਹੋ ਗਈਆਂ, ਕਈਆਂ ਦੀਆਂ ਫਟ ਗਈਆਂ, ਆਪਾਂ ਇਹਨੂੰ ਦਸਤਾਰਾਂ ਵੰਡੀਏ ਤੇ ਕੋਈ ਆ ਜੇ ਲੰਗਰ ਛਕੇ, ਕੋਈ ਆ ਜੇ ਦਵਾਈ ਲੈ ਲਵੇ। ਜੇ ਤਾਂ ਭਾਈ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਦੇਸ਼ ਟੁੱਟਦਾ ਹੈ ਤੇ ਕਰ ਲਓ ਸਾਡੀ ਤਫਤੀਸ਼। ਦੂਜਾ ਪੁੱਛਦੇ ਨੇ ਵੀ ਫੰਡ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਉਹ ਭੋਲਿਓ ਫੰਡ ਤਾਂ ਸਾਨੂੰ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਸਾਹਿਬ ਇੰਨੇ ਦੇ ਗਏ, ਇੰਨੀ ਐਫ ਡੀ ਕਰਾ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਂ 'ਤੇ, ਉਹ ਮੁੱਕਦੀ ਹੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ 20 ਰੁਪਏ ਦਾ ਲੰਗਰ ਮਹਾਰਾਜ ਲਾ ਗਏ ਨਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਵਰਤਾ ਦਈਏ, ਮੁੱਕਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਇਹ ਤਾਂ ਵਰਤਾਉਂਦੇ ਨਹੀਂ ਆ। ਕਰੋਨਾ ਆ ਗਈ ਸਾਰੇ ਵਿਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੇ ਇੱਕ ਮਿਨਿਸਟਰ ਨੇ ਇੱਕ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੀ ਕਮੇਟੀ ਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਕਿਹਾ ਦੇਖ ਨਹੀਂ ਡਰਦੇ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜਿੰਨੇ ਮਰਜ਼ੀ ਕੇਸ ਪਾ ਦੇਣ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਡਟੇ ਹੋਏ ਨੇ ਬਰਸਾਤਾਂ 'ਚ, ਮੀਹਾਂ 'ਚ, ਵਗਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਹਵਾਵਾਂ ਵਿੱਚ, ਥੱਕਿਆਂ ਵਿੱਚ, ਟਰਾਲੀਆਂ ਜਾ ਜਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਪੁੱਛਿਆ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁੱਕੇ ਕੱਪੜੇ ਚਾਹੀਦੇ, ਕੰਬਲ ਚਾਹੀਦਾ? ਨਹੀਂ ਬਾਬਾ ਜੀ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹਾਂ ਜੀ। ਹਾਲਾਂਕਿ ਪਾਉਣ ਵਾਲੇ ਵਸਤਰ ਵੀ ਭਿੱਜੇ ਹੋਏ ਦੇਖੇ, ਪਰ ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ ਅਸੀਂ ਠੀਕ ਹਾਂ। ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਲੋੜਵੰਦ ਨੂੰ ਦਿਓ ਜੀ, ਇੰਨਾ ਸਬਰ ਸੰਤੋਖ ਜਿਸ ਕੌਮ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਆ ਹੋਵੇ ਉਹ ਕਦੇ ਹਾਰ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਨਹੀਂ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਬਖਸ਼ਿਆ ਕਰਨੀਆਂ, ਆਪਾਂ ਇਤਫਾਕ ਰੱਖ ਕੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਚਰਨਾਂ 'ਚ ਇਹੀ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ, ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਰਪਾ ਨਾ ਹੋਣਾ ਸਭ ਕੁਛ ਜੀ, ਕੁਛ ਕਰਨ ਜੋਗੇ ਨਹੀਂ ਹੋ, ਨਾ ਹੀ ਕਿਸ ਮੈਂ, ਨਾ ਹੀ ਕਿਸ ਆਹੇ, ਨਾ ਮੋਰਾ ਅਵਸਰ ਲੱਜਾ ਰੱਖ ਲੈ ਸਦਨਾ ਜਨ ਤੋਰਾ। ਮਹਾਰਾਜ ਤੁਹਾਡੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੀ ਲੱਜਾ ਰੱਖ ਲਿਓ, ਇਹ ਅਰਦਾਸ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰਨ ਜੋਗੇ, ਮਤਾ ਸਮਝੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਲੰਗਰ ਲਾਏ ਆ, ਅਸੀਂ ਮੈਡੀਕਲ ਕੈਂਪ ਖੋਲ੍ਹੇ ਹੋਏ ਆ, ਕੱਪੜੇ ਧੋਣ ਨੂੰ ਮਸ਼ੀਨਾਂ ਲਾਈਆਂ, ਪੀਜੇ ਬਣ ਰਹੇ ਨੇ, ਇੰਨਾ ਕੁ ਨਾ ਸੋਚ ਲਿਓ। ਇੰਨਾ ਕੁ ਸੋਚ ਕੇ ਕਿ ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਲਾਜ ਹੈ, ਗੁਰੂ ਸਾਡੇ ਅੰਗ ਸੰਗ ਹੈ, ਉਹਨੇ ਸਾਡੀ ਫਤਿਹ ਜਾਬੀ ਦੇ ਕਿਨਾਰੇ 'ਤੇ ਲਿਆ ਕੇ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰਨਾ, ਉਹਨੇ ਸਾਡੀ ਜਿੱਤ ਦੇ ਝੰਡੇ 'ਚ ਲਾਉਣੇ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਨ ਵਿੱਚ ਇਹ ਰੱਖਿਓ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਦੇਣੀ ਹੈ। ਸੋ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਭਾਈ ਇੰਨੀਆਂ ਬੇਨਤੀਆਂ ਪ੍ਰਵਾਨ ਕਰਨੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ, ਧੰਨ ਕਲਗੀਧਰ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਅਵਤਾਰ ਪੁਰਖ ਦੀਆਂ, ਅਵਤਾਰ ਪੁਰਬ ਦੀਆਂ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈਆਂ ਹੋਣ। ਸਤਿਗੁਰੂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੀ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ, ਆਪਦੇ ਗੁਰਸਿੱਖਾਂ ਦੀ ਆਪ ਲਾਜ ਰੱਖਣ, ਭੁੱਲਾਂ ਚੁੱਕਾਂ ਦੀ ਖਿਮਾ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਸਰਬੱਤ ਸੰਗਤ ਗੱਜ ਕੇ ਫਤਿਹ ਬੁਲਾਓ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।